अरे अरे, ओ भाई ये देखो, ये ट्रंक कहाँ जा रहा था। अरे भाई ये देखो, ये तो बिल्कुल रियल लग रहा है। अरे टायर देखो भाई कितने मस्त हैं, इसकी लाइट देखो भाई कितनी मस्त है। ओ भाई ये तो बहुत ही प्यारा लग रहा है। चलो तुम लोग वीडियो को लाइक करके कर लो चैनल को सब्सक्राइब। ये वाला ट्रंक तुम्हारे घर पे भेज रहा हूँ, चलो सब्सक्राइब करो। अभी देखता हूँ और क्या मिलेगा। अरे अरे ये क्या है, ओ भाई ये देखो, ये तो मुझे यहाँ पे कार मिल गई। कितनी अच्छी कार है, कितनी प्यारी कार है। इस कार के साथ तो मैं रोज रोज खेलूंगा। ये तो स्माइली कर रही है। अरे ये देखो भाई, ये तो रोबोट है। कितना अच्छा रोबोट है, कितना प्यारा लग रहा है। चलो चलो चलो, इसको रखो यहाँ पे। अभी देखते हैं और क्या मिलेगा। अरे ये क्या है, ओ भाई ये देखो, ये तो बोलने वाला तोता मिल गया। कितना अच्छा तोता है, कितना प्यारा तोता है। चलो तोते तुम यहाँ पे बैठो। हाँ ठीक है। अभी देखता हूँ और क्या क्या छुपा है जंगल के अंदर। ये क्या है, ओ ये तो भाई कार है। ये देखो कितनी प्यारी कार लग रही है, कितनी अच्छी कार लग रही है। चलो कार तुम यहाँ पे जाओ। हाँ अभी देखता हूँ और क्या क्या मिलेगा। अरे ये क्या है, निकलो बाहर निकलो। ओ ये तो मुझे हेलीकॉप्टर मिल गया। कितना अच्छा हेलीकॉप्टर है, कितना प्यारा हेलीकॉप्टर है। इसके साथ तो मैं रोज रोज खेलूंगा। चलो चलो चलो, इसको रखो यहाँ पे। अभी देखते हैं और क्या क्या मिलेगा। अरे अरे ये क्या है, ओ ये देखो, ये तो मुझे टमाटर वाली कार मिल गई। कितनी प्यारी कार है, कितनी अच्छी कार है। इसके साथ तो मैं रोज रोज खेलूंगा। अरे ये देखो, ये तो मुझे स्माइली कर रही है। ओ चलो चलो, इसको रखो यहाँ पे। अभी देखते हैं और क्या मिलेगा। ओ ये क्या है, अरे ये तो भाई मुझे रोड रोलर मिल गया। कितना अच्छा रोड रोलर है, कितना प्यारा लग रहा है। अरे ये देखो, इसका टायर कितने अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। चलो चलो चलो, इसको रख लो अपने सभी टॉय के साथ, ठीक है। अभी और क्या मिलेगा। अरे ये क्या है, ओ ये देखो भाई, ये तो मुझे छोटा ट्रंक मिल गया। अरे कितना अच्छा लग रहा है, कितना प्यारा लग रहा है। चलो चलो चलो, इसको रखो यहाँ पे। अभी देखते हैं और क्या मिलेगा। अरे ये क्या है, ओ ये देखो भाई, कितना प्यारा ट्रंक मिला है मुझे। चलो चलो, इसको रखो यहाँ पे। ओ ये देखो भाई, कितने सारे ट्रंक है, कितना प्यारा लग रहा है। चलो तुम लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को कर लो सब्सक्राइब। मिलते हैं तुमसे एक और न्यू वीडियो में। चलो बाय बाय टाटा।